Good morning, students. Myself Chaudhary Kamla. In your 8th standard math subject, we've already started our chapter number 3, Understanding Quadrilaterals. Now, in this chapter, we finished up to our part 3. Now, means exercise 3.1, 3.2, and 3.3, in that, up to question number 5, we finished. Now, today we have to start our new question, question number 6 of exercise 3.3 of our part 4. Now, question number 6 is that two adjacent angles of a parallelogram have equal measure. Here you have to given one of the parallelogram, and now in that parallelogram what you have to given two adjacent angles of same measure, means equal measure. Now find the measure of each angle, each of the angles of the parallelogram. So first here we have to draw any of the parallelogram. Assume that parallelogram is ABCD, and its two adjacent angles like A and B, its measure is X and X, because two adjacent angles measure you have to given at here same means equal measure. Kya hoga idhar, koi bhi aap idhar assume variable leke kar sakte ho. तो हमने इधर एज्यूम किया कि एज्यूम दैट एंगल्स मेजर इज एक्स. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू राइट डाउन, एज्यूम दैट सेम एडजेसेंट एंगल्स मेजर इज एक्स. क्या एज्यूम किया हमने कि वो एडजेसेंट एंगल का मेजर है एक्स, वो हमने इधर एज्यूम किया. नाउ देन आफ्टर, सो हियर वी नो दैट कि कौन से दो फिगर बेस अगर हम जाए तो वो कौन से दोनों एडजेसेंट एंगल है, एक है ए इज इक्वल टू, दूसरा है बी, दोनों का मेजर क्या है एक्स, ऐसा हमने इधर एज्यूम किया. नाउ सो वी नो दैट कि इफ टू एडजेसेंट एंगल हियर वी हैव टू गिवन, सो बोथ द एडजेसेंट एंगल्स सम, अगर आप सम करते हो दोनों एडजेसेंट एंगल का तो वो आपको क्या मिलता है 180 डिग्री. दिस वन इज प्रॉपर्टी ऑफ पैरेललोग्राम दैट यू ऑलरेडी नो इन अवर प्रीवियस वीडियोस. आई ऑलरेडी एक्सप्लेन टू यू अबाउट दिस प्रॉपर्टी. नाउ मेजर ऑफ एंगल ए एंड बी इज एक्स, सो एक्स प्लस एक्स इज इक्वल टू 180 डिग्री. सो एक्स प्लस एक्स मीन्स 2x इज इक्वल टू 180 डिग्री. So, x is equal to 180 degree divided by 2. So, x is equal to 90 degree. Here we already found the value of x. Now, here we know that ki measure of angle A is equal to measure of angle B is equal to x. Means, you can say that ki here its value is 90 degree. A and B की मिल गई, but here we have to find out each and every angle's measure. So, C का measure क्या होगा? So, opposite angles are equal in parallelogram, that also one of the property of parallelogram. So, जो measure A का होगा, वो ही same measure C का होगा. जो measure B का होगा, वो ही same measure D का होगा. So, measure of angle C is equal to measure of angle A is equal to 90 degree. Same here, measure of angle D is equal to measure of angle B. So, B का measure क्या है? 90 degree. तो, C and D दोनों का भी measure क्या मिलेगा आपको इधर? 90 degree. Now, here your question number 6 is finished. Here, what we have to find out each and every angle's measure that we already found. Now, next example, question number 7. In that, the adjacent figure, means here you have to given one of the figure HOPE, is a parallelogram. इधर आपको ये parallelogram दिया है. Find the angle measures XYZ. इधर जो आपको XYZ दिया है, उसका measure आपको find out करना है. State the properties you use to find them.
और वो यूज़ करने के लिए आप कौन सी प्रॉपर्टी मीन्स यूज़ करती हो, दैट थिंग ऑल्सो वी हैव टू राइट डाउन एट हियर. नाउ सो फर्स्ट ऑफ ऑल हियर वी हैव टू ड्रॉ दिस फिगर इन योर मीन्स यू हैव टू ऑल्सो ड्रॉ दैट फिगर वॉट एवर यू हैव टू गिवन इन योर टेक्स्ट बुक, दैट सेम फिगर यू हैव टू ड्रॉ इन योर नोटबुक. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू ड्रॉ दिस फिगर मीन्स दिस पैरेललोग्राम HOPE. This way you have to given one of the parallelogram. This one angle is 70 degree. Now, here we have to find out measure of X, Y, and Z. Here HOPE. Now, first of all, here we have to given this one angle is 70 degree. So, what is the measure of this one angle? So, measure of HOP is equal to kya hoga? To 180 degree minus 70 degree because of रीजन में क्या लिखेंगे हम लीनियर पेयर. ये दोनों क्या है लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स. तो ये दोनों लीनियर पेयर है मीन्स सेम लाइन पे आए दोनों, तो उसका मेजर का एडिशन क्या होता है 180 डिग्री. तो दोनों में से जो एंगल का मेजर हमें दिया है, तो अगर जो नहीं दिया है उसके लिए हमें फाइंड आउट करना है, तो आप क्या करोगे 180 में से माइनस करोगे. सो लीनियर पेयर. नाउ सो मेजर ऑफ एंगल HOP क्या मिला हमें 110 डिग्री. सो दिस वन इज 110 डिग्री. सो दिस वन इज 110 डिग्री. सो व्हाट इज द मेजर ऑफ X? सो मेजर ऑफ एंगल E इज इक्वल टू X है. तो X क्या मिला आपको 110. नाउ हियर वी कैन से ऑपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम आर इक्वल. दैट थिंग ऑलरेडी यू नो, इट्स वन ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ पैरेललोग्राम जो आपको पता है. तो एक्स की वैल्यू आपको मिल गई जो आपको ऑलरेडी चाहिए था, एक्स वाई जेड, उसमें से एक्स आपको मिल गया. नाउ दिस वन इज 110, दिस वन इज 40. सो व्हाट इज द मेजर ऑफ दिस वन एंगल? सो विच प्रॉपर्टी वी हैव टू यूज? दिस वन इज वन ऑफ द ट्राइंगल, दिस HPE. So, in triangle HPE, measure of angle H plus measure of angle P plus measure of angle E is equal to 180 degree. Now, in reason, what we have to write down here? Angle sum theory. Here you can say theory or you can say property also. So, which property we used? Angle sum property of triangle. So you can say only angle sum property. So measure of angle H क्या है हमें दिया है, जो ये triangle का only देखना है. So this one angle is 40 degree. So 40 degree plus this one angle is X. X की value क्या हमें मिली है 110 degree plus angle P is not found. So measure of angle P is not found. So measure of angle P as it is and this 180 degree. Now 40 plus 110 तो क्या मिलेगा 150 degree plus measure of angle P as it is. Now measure of angle P is equal to 180 degree minus 150 degree. So measure of angle P is equal to क्या मिलेगा आपको ये angle का measure 30 degree. सो पी का मेजर आपको क्या मिला 30 डिग्री इसका मिल गया. सो इफ दिस वन इज 30 डिग्री सो व्हाट इज द मेजर ऑफ दिस जेड? जेड का क्या मिलेगा? इधर देखो ये जेड बनता है, तो जेड बनता है उसको हम क्या बोलते हैं? अल्टरनेट एंगल्स. तो अल्टरनेट एंगल्स को क्या आपको मेजर मिलता है? सेम मिलता है. तो जेड का मेजर क्या होगा? 30 डायरेक्टली इधर जेड बना, देखो जो मैंने आपको पहले भी समझाया था, ऐसा कोई शेप बनता है तो वहाँ पे दोनों एंगल का मेजर क्या मिलता है आपको? सेम मिलता है. ऐसा आपको मैंने पहले ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था कि ऐसा कोई शेप अगर बनता है उसको हम बोलते हैं अल्टरनेट एंगल्स, और दोनों का मेजर सेम होता है. तो देखो इधर ऐसे ये शेप बनता है दिस वे.
सो दिस वन इज 30 डिग्री, सो जेड का मेजर भी क्या मिलेगा, सो जेड इज इक्वल टू 30 डिग्री. रीजन में क्या लिखोगे, अल्टरनेट एंगल्स. और z इज इक्वल टू हमें क्या मिला, मीन्स मेजर ऑफ एंगल p इज इक्वल टू, आप क्या लिख सकते हो, z भी लिख सकते हो. तो z की वैल्यू आपको क्या मिली, इधर 30 डिग्री मिल गई. नाउ विच एंगल इज रिमेनिंग, नाउ ओनली दिस y इज रिमेनिंग. अभी देखो इधर y ओनली बाकी है. अभी ये दोनों एंगल का आप प्लस करोगे उतना ये दोनों का भी प्लस मिलेगा, बिकॉज दोनों क्या है, ऑपोजिट एंगल्स. तो 40 डिग्री प्लस z मीन्स क्या मिलेगा, 30 डिग्री इज इक्वल टू क्या मिलेगा, 30 डिग्री प्लस y. और नेक्स्ट वे, ये अगर 40 डिग्री है तो ये y की वैल्यू क्या मिलेगी, 40 डिग्री. सो डायरेक्टली यू कैन से कि y इज इक्वल टू 40 डिग्री. और कैसे मिला आपको, किसके इक्वल मिला, मेजर ऑफ एंगल कौन सा था, h इज इक्वल टू वाई इज इक्वल टू 40 डिग्री इन रीजन. वॉट यू हैव टू राइट डाउन हियर, अल्टरनेट एंगल्स. इधर देखो आपको जो z और n और जो भी आपको मिलता है, मीन्स जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया था ऐसे n बनता हो. अदरवाइज आप देखो इधर जो आपको शेप मिलता है दिस वे, सो दिस वन एंगल एंड दिस वन एंगल. तो दिस वन एंगल इज 40 डिग्री, सो ये y की वैल्यू भी क्या मिलेगी, ऐसे देखो z उल्टा n उल्टा बनता है, तो इसकी वैल्यू भी क्या मिलेगी, 40 डिग्री. सो वैसे ही आपको डायरेक्ट क्या मिल गई, वाई की वैल्यू मिल गई. जेड और वाई की वैल्यू आपको डायरेक्ट इधर अल्टरनेट एंगल की प्रॉपर्टी का यूज़ करके आपको मिल गई. सो नाउ एक्स वाई जेड की वैल्यू हमें अभी मिल गई. सो क्वेश्चन नंबर 7 इज फिनिश्ड. हियर ईच एंड एवरी प्रॉपर्टी यू हैव टू राइट डाउन कि विच प्रॉपर्टी यू यूज्ड टू फाइंड आउट दिस एंगल्स. नाउ नेक्स्ट एग्जाम्पल क्वेश्चन नंबर 8. Now question number 8. The following figures G U N S and R U N S are parallelograms. Find X and Y. इधर आपको जो दोनों फिगर दिए दोनों ही क्या है, पैरेललोग्राम है. सो लेंथ्स आर इन सेंटीमीटर और X एंड Y आपको फाइंड आउट करना है. तो फर्स्ट फिगर हम स्टार्ट करते हैं. दिस वे यू हैव टू गिवन वन ऑफ द पैरेललोग्राम्स जी यू एन एस एंड इधर आपको फाइंड आउट करनी है एक्स एंड वाई की वैल्यू. सो इधर अगर आपको सभी साइड की वैल्यूज दी है तो पैरेललोग्राम में क्या होती है, ऑपोजिट साइड का मेजर सेम होता है. तो एस जी इज इक्वल टू क्या होगा, एस जी इज इक्वल टू एन यू. इन रीजन वॉट वी हैव टू राइट डाउन, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल इन पैरेललोग्राम. पैरेललोग्राम में क्या होता है, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल. सो एस जी का वैल्यू आपको इधर क्या दी है, 3x इज इक्वल टू 18. सो x इज इक्वल टू 18 डिवाइड बाई 3. सो x इज इक्वल टू 6, बिकॉज 6 3 18. देन आफ्टर सेम ईयर जी यू इज इक्वल टू क्या मिलेगा, एस एन. सो this one is first part and now here, sorry, GU is equal to SN. Here in reason also we have to write down, opposite sides are equal in parallelogram. This one is one of the property of parallelogram. So GU ki value aapko idhar kya di hai, 3y माइनस वन इज इक्वल टू 26. सो 3y इज इक्वल टू 26 प्लस वन. सो 3y इज इक्वल टू 27. सो y इज इक्वल टू 27 अपॉन 3. सो y की वैल्यू आपको क्या मिली, 9 3 27. सो y इज इक्वल टू 9. योर x एंड y वी ऑलरेडी फाउंड. नाउ नेक्स्ट 8 का सेकेंड जो है, जिसमें आपको कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करनी है वो मैं आपको बता देती हूँ. तो हियर यू हैव टू गिवन आर यू एन एस, इट्स ए पैरेललोग्राम. तो इधर आपको कौन सी प्रॉपर्टी, तो एग्जैक्ट बीचों बीच आप एक नेम दे देना ओ.
नाउ इस साइड की प्रॉपर्टी हमने यूज की, इधर आपको कौन सी प्रॉपर्टी यूज करनी है? हियर यू हैव टू यूज प्रॉपर्टी ऑफ इट्स डायगोनल्स। डायगोनल्स एक दूसरे को क्या करते हैं? बाइसेक करते हैं पैरेललोग्राम। बाइसेक मीन्स ओ आर इज इक्वल टू ओ एन, तो एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 16। और पहले अगर आपको ये ले लेते हो कि ओ यू इज इक्वल टू ओ एस, क्यों ऐसा करोगे? क्योंकि y प्लस सेवन इज इक्वल टू 20 करके y की वैल्यू आपको 13 मिल जाएगी। y इज इक्वल टू 20 माइनस सेवन करोगे तो 13 मिल जाएगी। वैसे आपको भी नेक्स्ट मिलेगा ओ आर इज इक्वल टू ओ एन, सो एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 16। एक्स प्लस वाई की वैल्यू इधर आपको जो 13 मिली वो आप इधर पुट अप करो तो आपको क्या मिलेगी? x की वैल्यू मिलेगी। फिर x को सब्जेक्ट बनाने का आपको इधर, सो वैसे आपको इधर x एंड y मिल सकते हैं यूजिंग विच प्रॉपर्टी? डायगोनल्स आर बाइसेक्ट इन पैरेललोग्राम। वैसे आप इधर लिख सकते हो प्रॉपर्टी जो आपको ऑलरेडी लास्ट पेज भी आपको दी है, जो मैंने एक्सप्लेन भी आपको की है। नाउ क्वेश्चन नंबर 9। इन द अबोव फिगर बोथ आर आई एस के एंड सी एल यू ई आर पैरेललोग्राम्स। इधर आपको दिए है दोनों पैरेललोग्राम आर आई एस के, आर आई एस के। नेक्स्ट है सी एल यू ई, ये दोनों आपको पैरेललोग्राम दिए है। नाउ फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स, तो एक्स की वैल्यू आपको इधर फाइंड आउट करनी है। नाउ क्वेश्चन नंबर 9। इन दैट यू हैव टू गिवन दिस वे टू पैरेललोग्राम्स। फर्स्ट पैरेललोग्राम है आर आई एस के, नेक्स्ट है सी एल यू ई। ऐसे आपको दो पैरेललोग्राम इधर दिए हैं। हियर यू हैव टू फाइंड आउट वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। तो अगर ए एंगल की वैल्यू मुझे मिल जाती है तो दोनों अल्टरनेट एंगल है तो दोनों की वैल्यू क्या होगी? सेम होगी। अगर दोनों की वैल्यू सेम होती है तो हमें फाइंड आउट हम पहले ए वाला एंगल करते हैं। क्यों ए वाला करेंगे? क्योंकि ए 70 है, तो देखो ये दोनों पैरेलल लाइन है तो ए वाला एंगल पे क्या मिलेगा? 70। क्यों 70 मिलेगा? बिकॉज करेस्पॉन्डिंग एंगल। सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू राइट डाउन कि इन पैरेललोग्राम, कौन सा पैरेललोग्राम फर्स्ट हम लेते हैं? सी एल यू ई। अभी उसमें जो मेजर ऑफ एंगल यू एल सी इज इक्वल टू मेजर ऑफ एंगल क्या मिलेगा आपको? ई सी आई और ई सी आर। क्यों मिलेगा? बिकॉज इन रीजन वी कैन से हियर करेस्पॉन्डिंग एंगल्स। क्या लिखेंगे हम? करेस्पॉन्डिंग एंगल्स। नाउ सो मेजर ऑफ एंगल यू एल सी का कितना है? 70 डिग्री। तो किसका होगा? ई सी आई का और ई सी आर का मेजर क्या मिला हमें? 70 डिग्री, क्योंकि दोनों का क्या मिलेगा? सेम मिलेगा। नाउ नेक्स्ट, अभी जो पैरेललोग्राम है आर आई एस के में, इसमें आपको एक एंगल दिया है उसका हम यूज़ करते हैं। जो मेजर हमें दिए हैं उसका हम यूज़ करेंगे। ए 70 मिल गया, जो एंगल का मेजर आपको दिया है उसका हमें यूज़ करना है। वन बाय वन, वन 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 पैरेललोग्राम में आपको यूज़ करना है। सो आर आई एस के। नेक्स्ट है आर आई एस के, इसमें एक एंगल का मेजर दिया है 120 डिग्री। सो इन पैरेललोग्राम आर आई एस के यू कैन से दिस वन एंगल इज 120 डिग्री। तो इसका ऑपोजिट एंगल क्या है? दिस वन। तो इसका भी क्या मिलेगा? 120 डिग्री। बिकॉज दिस बोथ द एंगल्स आर ऑपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम, मेजर ऑफ एंगल के इज इक्वल टू मेजर ऑफ एंगल क्या मिलेगा? आई मिलेगा। सो रीजन में क्या हम लिख सकते हैं? ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल इन पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम में क्या होता है? ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल। सो मेजर ऑफ एंगल आई इज इक्वल टू क्या मिलेगा? 120 डिग्री। बट अभी हमें कौन सा एंगल चाहिए? हमें तो ये ट्राइंगल में ए वाला एंगल चाहिए। तो इसका मेजर क्या होगा? तो इसका हम बीचों बीच एक नेम दे देते हैं, ओ। सो मेजर ऑफ एंगल ओ आई सी इज इक्वल टू 180 डिग्री माइनस 120 डिग्री। नाउ इन रीजन व्हाट वी हैव टू राइट डाउन? लीनियर पेयर, दोनों लीनियर पेयर है, एक ही लाइन पे दोनों एंगल है। तो इसका 120 है तो इसका क्या मिलेगा? 80 मिलेगा, सॉरी 60। दोनों का एडिशन क्या होता है?
180 होता है, तो इसका 120 है, तो इसका क्या मिलेगा 60। सो मेजर ऑफ एंगल OIC इज इक्वल टू 60 डिग्री। क्यों हमने ये दोनों एंगल फाइंड आउट किए? अभी हमें ए ट्रायंगल का यूज़ करना है, ये छोटा सा ट्रायंगल OIC, इसका हम यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे? तो थ्री एंगल का प्लस करेंगे, सम करेंगे, तो वो क्या मिलना चाहिए? ट्रायंगल है तो 180 डिग्री मिलेगा। अगर तीनों का प्लस करते हैं 180 डिग्री, इसमें से दो एंगल का मेजर है तो इसका हमें मेजर मिलेगा। सो नाउ इन ट्रायंगल, और अगर उसका मेजर मिल जाता है तो उसका ऑपोजिट मीन्स अल्टरनेट एंगल है उसका भी मेजर क्या मिलेगा? सेम मिलेगा। इन ट्रायंगल OIC मेजर ऑफ एंगल O प्लस मेजर ऑफ एंगल I प्लस मेजर ऑफ एंगल C इज इक्वल टू 180 डिग्री। इन रीजन वी हैव टू राइट डाउन एंगल सम प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी का यूज़ किया हमने? एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज़ किया ट्रायंगल के लिए। सो O का मेज़र हमारे पास नहीं है, तो मेज़र ऑफ एंगल O एज इट इज़ प्लस I का मेज़र क्या है? 60 डिग्री। इंटीरियर एंगल लेना है, आउटसाइड का 120 नहीं लेना है। C का भी इंटीरियर आपको मिला है 70 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री। सो मेजर ऑफ एंगल O प्लस 60 प्लस 70 क्या मिलेगा? 130 डिग्री इज इक्वल टू 180 डिग्री। सो मेजर ऑफ एंगल O इज इक्वल टू 180 डिग्री माइनस 130 डिग्री, तो मेजर ऑफ एंगल O आपको क्या मिलेगा? 50 डिग्री। सो जो मेजर ऑफ एंगल O है वो ही क्या है इधर? X। इन रीजन वी कैन से हियर अल्टरनेट एंगल्स। देख लो इधर आपको फिगर में दिखाई देता है दोनों एंगल क्या मिलेंगे? X बनता है, तो ऑपोजिट्स जो सामने सामने हैं उसको आप सॉरी वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स सॉरी बाय मिस्टेक आई रिटन हियर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स अल्टरनेट में क्या बनेगा? जेड बनेगा या एन बनेगा, बट दिस वन इज वर्टिकली ऑपोजिट, जहाँ पे ऐसा क्रॉस बनता है और वहाँ पे जो सामने दोनों पैरेलल लाइन के बीच में ऐसा क्रॉस बनता है, तो सामने सामने वाले एंगल का मेजर क्या मिलेगा? सेम मिलेगा, तो उसको हम बोलते हैं वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। तो एक्स की वैल्यू आपको क्या मिली? जो ओ की वैल्यू है वही। सो एक्स इज इक्वल टू 50 डिग्री। नाउ आफ्टर दैट अवर न्यू क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 ऑफ दिस एक्सरसाइज वी हैव टू स्टार्ट इन अवर नेक्स्ट वीडियो। सो आफ्टर दैट क्वेश्चन नंबर 10 ऑफ दिस एक्सरसाइज वी हैव टू स्टार्ट इन अवर नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।